दोस्तों, आपने तोता तो बहुत सारा देखा होगा, लेकिन चावल चोर तोता को आज आप पहली बार देखेंगे। देखिए यहाँ पर वो पिजन भी है। दोस्तों, चावल चोर तोता को आज पहली बार आप देखेंगे। देखिए उसके मुंह में अभी चावल लगा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, जब मैं खाना खाता हूँ तब ये तोता आता है और मेरे चावल को चुरा ले भागता है। हमेशा ये ऐसा ही करता है। दोस्तों, मैं इसको बहुत दिनों से खोज रहा हूँ। अगर आपको कहीं दिखे तो मुझे ज़रूर पकड़ के दे जाइए।